और दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है भाई। देखो हम हैं भाई पहाड़ों में घूम रहे हैं भाई, यहाँ की नदियाँ, यहाँ के पहाड़, इसलिए बोलते भाई घूमो, पैसे तो फिर भी कमा लोगे पर ये जवानी लौट के नहीं आएगी। तो भाई काफ़ी बढ़िया है, देखने में मज़ा सा आ गया। पीछे भी देखो, आगे और मेरे पीछे भाई बहुत ही बड़ा खतरनाक नदी है। चलो, जय हिंद।